जो वफाक के ज़िम्मे वो इंशाअल्लाह हम रिपेयर करेंगे, मगर जिनके अल्लाह के बंदे खुदा को प्यारे हो गए उनको 10 लाख रुपया अपना, ये कोई इमदादी रकम है, दिल की तस्कीन तो नहीं हो सकती। जिनका चला गया किसी की बेटी अल्लाह को प्यारी होगी, किसी का बेटा या भाई या बुजुर्ग, तो अल्लाह की मर्ज़ी है। लेकिन इंशाअल्लाह 10 लाख रुपया वफाक दे रहा है और